Hello friends, today we are going to see change the degree in English grammar. You must be knowing degree of comparison is quite tough for many. There are certain rules and regulations are there. We are adopting that and then following it and we'll see examples. Changing the degree is nothing but the process of changing adjectives in form to show comparison. There are 3 degrees of comparison. One is positive degree. That doesn't mean only positive sentence. It has got negative sentence as well. Second one, comparative degree. And third one, superlative degree. First of all, we would like to see the structure of positive degree. If the sentence in positive degree and it is affirmative, मतलब कि अगर वो sentence positive degree है और वो पॉजिटिव ही है, मतलब कि उसमें नो नॉट नो सुनर ऐसा कुछ भी एप्लीकेबल नहीं है, इट विल हैव द फॉलोइंग स्ट्रक्चर. फर्स्ट ऑफ ऑल सब्जेक्ट, देन कम्स वर्ब, देन कम्स एस, इन बिटवीन देयर इज एन एडजेक्टिव, देन रेस्ट ऑफ द सेंटेंस में ऑब्जेक्ट ऑफ कंपैरिजन. आई रिपीट, व्हाट काइंड ऑफ स्ट्रक्चर पॉजिटिव डिग्री पजेस, इट विल हैव द फॉलोइंग स्ट्रक्चर. सब्जेक्ट फर्स्ट ऑफ ऑल, इसमें नाउन प्रोनाउन anything can come. Verb may is, am, are, was, were, right? Any auxiliary verb as well. S means adjective will come in between, plus object of comparison. You can see one example. Subject, that is Akika. Akika is as clever as her brother. यहाँ पे देखो ये form में subject आपका कौन है? Akika. What is verb? Is. And as में as clever as her brother, right? तो ये आपका sentence कौन सा हुआ? It is positive degree and positive sentence means affirmative sentence. But if the sentence in positive degree but it is in negative form, then what we should have? Or it will have the following structure. What kind of structure it is? Subject same as verb, but instead of as, first of all negative word may not will put or no, then so as instead of as, to be very precise, right? They will take as ke badle kya lenge, so as, so adjective as, and rest of the sentence may object of the comparison. Yahan pe dekho, Sanjay is not so clever as Sanvi. Ye do sentence mein comparison karo, yahan pe positive hai. Akika is as clever as her brother. जबकि यहाँ पे आपको negation मिलता है. Sanjay is not so clever as Sanvi. तो यहाँ पे आप compare करो दोनों positive degree का, तो एक positive degree affirmation के form में है और दूसरा positive degree negation के form में है. When it is in the affirmation form, then it will be applicable as, right? And when it is in negation form, then it will be application as not so as. Still, we would like to see some more rules. Now look at this comparative degree. If the sentence is in comparative degree, it will have following structure: subject plus verb plus adjective plus then plus object of comparison. This is the structure of comparative degree. Subject, verb. यहाँ पे आपका so as नहीं आएगा. Adjective. Whatever adjective you are using, then object of comparison. यहाँ पे देखो example में Sanvi is cleverer than Sanjay. Sanvi Sanjay से clever है, बराबर? Cleverer. अब यहाँ पे more clever, right? या तो most clever, ऐसे कोई कोई form में आएगा. Most यहाँ पे नहीं आएगा, more clever. वो मैं आपको आगे उसका एक basic rules बताऊंगा. Subject plus verb प्लस नॉट प्लस एडजेक्टिव प्लस देन प्लस ऑब्जेक्ट ऑफ कंपैरिजन में अगर सेंटेंस आपका नेगेशन में है तो कैसे आएगा? तो यहां से पीछे से आप सब्जेक्ट उठा लो. संजय इज नॉट क्लेवरर देन सानवी. सानवी इज क्लेवरर देन संजय हुआ. तो अगर नेगेशन के फॉर्म में अगर हम लोग करते हैं तो नेगेशन में फॉर्म में क्या होगा? संजय इज नॉट क्लेवरर देन सानवी. और थर्ड फॉर्म ऑफ डिग्री कौन सी है? सुपरलेटिव. यूजुअली जो सुपरलेटिव डिग्री है ना, राइट,
दैट इज बेस्ट अमंग ऑल. बेस्ट अमंग ऑल मतलब डिग्रियों में बेस्ट, ऐसा नहीं. यहाँ पे कोई भी चीज को हम लोग बेस्ट ठहराते हैं तब हम लोग लेते हैं सुपरलेटिव डिग्री. इट हैज फॉलोइंग स्ट्रक्चर, सब्जेक्ट प्लस वर्ड प्लस राइट द आर्टिकल दी एंड देन एडजेक्टिव. ये आर्टिकल दी होना ही चाहिए, अदरवाइज आपका आंसर रॉन्ग. सानवी इज द क्लेवरेस्ट गर्ल. यहाँ पे आपने महसूस किया हो तो वहां सो एस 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 था, यहाँ पे ई आर और धैन आता है, तो इसका कंपैरेटिव डिग्री का एक फॉर्मेट है ई आर धैन. और यहाँ पे आप लोग देखेंगे तो द आर्टिकल और ई एस टी राइट वहां पे लगेगा, आपके एडजेक्टिव फॉर्म में ई एस टी पीछे लगेगा. सो सुपरलेटिव डिग्री, इट हैज द फॉलोइंग स्ट्रक्चर, सब्जेक्ट प्लस वर्ब प्लस द आर्टिकल एंड एडजेक्टिव. अब डिग्री ऑफ कंपैरिजन का अगर चार्ट हम लोग देख ले तो कैसा है, पॉजिटिव में एज एस या तो सो एस स्पेशली नेगेटिव में आएगा. कंपैरेटिव में ईआर देन ये उसका फॉर्मेट है, या तो कभी कभार मोर देन राइट. हम लोग जैसे यहाँ क्लेवर और देन लिखा, बट ब्यूटीफुल. अब मैं आपको रूल समझाऊंगा, वो बराबर ध्यान से सुनो. इसको सिलेबस बोलते हैं, सिलेबल. सिलेबस मतलब कि आपका, सिलेबस का मतलब होता है आपका जो इंडेक्स होता है, आपका जो हम लोग करिकुलम होता है उसको हम लोग सिलेबस बोलते हैं. पर एक वर्ड है इंग्लिश में सिलेबल. सिलेबल मतलब कि जो बड़ा वर्ड है ना, इसको हम लोग ब्रेक करते हैं, टूटता है. जब ये टूटता है ना तब हम लोग स्पेशली कंपैरेटिव और सुपरलेटिव डिग्री में हम लोग ऐसा नहीं बोलेंगे कि सानवी इज द ब्यूटीफुलेस्ट गर्ल, तब हम लोग क्या बोलेंगे, सानवी इज द मोस्ट ब्यूटीफुल गर्ल. और यहां पे भी क्या लिखेंगे, सानवी इज मोर क्लेवर देन संजय. जहां पे वो टूटेगा, जैसे मोर ब्यूटीफुल, मोर एट्रेक्टिव, जहां पे वो वर्ड ब्रेक होता है इसको हम लोग क्या बोलते हैं, सिलेबल. तो सिलेबल मतलब वर्ड, बड़े बड़े वर्ड होता है. एट्रेक्टिव, देखो ये टूटा, एट्रेक्टिव, ब्यूटीफुल राइट. ऐसे जब होंगे वर्ड्स जिसको हम लोग सिलेबल बोलते हैं, जो टूटेगा तब हम लोग ई आर और यहाँ पे ई एस टी नहीं लगाएंगे, उसमें क्या लगाएंगे, मोस्ट लगाएंगे और यहाँ पे मोर लगाएंगे. मोर कहाँ पे लगाएंगे, कंपैरेटिव में, और मोस्ट कहाँ पे लगाएंगे, सुपरलेटिव. इज दैट क्लियर? नाउ लुक एट दिस, सर्टन डिफरेंट काइंड ऑफ सेंटेंसेस. सुपरलेटिव में ये है, राम इज द रिचेस्ट मैन इन द फैमिली. यहाँ पे देखो इसके अलावा कोई नहीं है, राम जितना रिच कोई नहीं है, राम इज द रिचेस्ट मैन इन द फैमिली. तो हम इसका कंपैरेटिव में राइट चेंज करेंगे तो राम इज रिचर देन, यहाँ पे कोई भी नहीं है उसके जैसा, इसलिए हम लोग क्या कन्वर्ट करेंगे, एनी अदर मैन इन द फैमिली. और जबकि उसका ही हम लोग पॉजिटिव करेंगे तो नो अदर मैन इन द फैमिली इज सो रिच एज राम. तो यहाँ पे उसके जैसा कोई नहीं है, इसीलिए वहां पे भी हमने एनी अदर लिया, यहाँ पे भी नो अदर लिया. अब देखो थोड़ा सा चेंज है सेंटेंस में, सुपरलेटिव में देखो, अकबर वॉज वन ऑफ द ग्रेटेस्ट, मतलब कि उसके जैसे थोड़े बहुत ग्रेट थे. अब कोई अकबर को मानता है, कोई बाबर को मानता है राइट, कोई हुमायूं को मानेगा, पर वन ऑफ द ग्रेटेस्ट मुगल किंग. कंपैरेटिव करेंगे तो यहाँ पे इसकी तरह एनी अदर नहीं आएगा, क्योंकि थोड़े बहुत उसके जैसे है, मैंने आपको नाम बताए. तो अकबर वॉज ग्रेटर, ईआर आया का ईआर देन मैनी या तो मोस्ट अदर मुगल किंग्स. बहुत सारे थे, इसमें से गिने चुने चंद मुगल किंग्स में उसका नाम आता है. और अगर पॉजिटिव बनाते हैं तो यहाँ पे हम लोग नो अदर नहीं ले सकते, क्योंकि ये बेस्ट है. उसका मैं और भी एग्जाम्पल दूंगा, वेरी फ्यू मुगल किंग्स वर एज ग्रेट एज अकबर. यहाँ पे सो भी नहीं आएगा क्योंकि नेगेशन नहीं है, और यहाँ पे नो अदर भी नहीं आएगा क्योंकि उसके जैसे बाबर थे, हुमायूं थे राइट, और दूसरे किंग थे उसके जैसे गिने चुने हुए राइट. और एक सेंटेंस देखो यहाँ पे आपको राइट, ये राम जैसा सेंटेंस है, सुपरलेटिव. नाउ दोज़ हू आर फैन ऑफ क्रिकेट, शोएब अख्तर इज द फास्टेस्ट बॉलर इन द वर्ल्ड. आज तक का उसने सबसे फास्ट बॉल डाला था 161.3 किलोमीटर पर आवर राइट, मतलब कि उसने सबसे फास्ट बॉल डाला था ऑन रिकॉर्ड. उसका कंपैरेटिव करें तो शोएब अख्तर इज फास्टर देन ईआर देन आया एनी अदर बॉलर. अब तक तो उसके जितना फास्ट किसी ने नहीं डाला, इसलिए एनी अदर बॉलर इन द वर्ल्ड. और यहां पे हम लोग क्या लिखेंगे पॉजिटिव में, नो अदर बॉलर इन द वर्ल्ड इज सो फास्ट
एस सोएब अख्तर, मतलब कि अगर मैं यहां पे चेंज कर दूं सेंटेंस को, बराबर एक और सेंटेंस को मैं चेंज कर दूं, जरा ध्यान से देखो, अगर आप समझ पाते हो तो सुपरलेटिव में एक सेंटेंस में ले लेता हूं, बुमरा इज वन ऑफ द फास्टेस्ट बॉलर, सर उससे ज्यादा दूसरे अपने इंडिया में ही फास्ट डालते हैं, बट ये कौन सा है, वन ऑफ द फास्टेस्ट बॉलर ऑफ द वर्ल्ड, वो फास्टेस्ट है पर वन ऑफ द है, बराबर, और वो 150 के आसपास डालता है। अब इसका अगर हम लोग कंपैरेटिव करते हैं तो कंपैरेटिव में क्या आएगा, व्हाट विल बी दैट, तो बुमरा यहां पे हम लोग ऐसा नहीं लिख सकते कि वो किसी से भी फास्ट है, बुमरा इज फास्टर देन एनी अदर नहीं आएगा, यहां पे एनी अदर के बदले हम लोग क्या लिखेंगे, मोस्ट अदर बॉलर्स इन द वर्ल्ड, बराबर। और अगर इसका पॉजिटिव ले लेते हैं राइट, तो पॉजिटिव कैसे आएगा, तो उमरा जैसे है थोड़े थोड़े है, तो वेरी फ्यू बॉलर्स बॉलर्स इन द वर्ल्ड आर एज फास्ट एज बुमरा, यू मस्ट हैव गॉट व्हाट आई मीन टू से, राइट। अब मैं आपको ओरली एक दो एग्जांपल भी बता दूं, ओरली एग्जांपल में जैसे कि गंगा इज द लॉन्गेस्ट रिवर ऑफ इंडिया, इंडिया की बात है, डोंट थिंक ऑफ ब्रह्मपुत्र, इट इज नॉट ऑफ इंडियन रिवर, राइट, इट कम्स फ्रॉम द राइट तिब्बत चाइना, सो गंगा इज द विच रिवर, लॉन्गेस्ट रिवर ऑफ इंडिया, तो यहां पे कंपैरेटिव करेंगे तो गंगा इज लॉन्गर देन एनी अदर रिवर राइट ऑफ इंडिया, और पॉजिटिव में क्या आएगा, नो अदर रिवर इन इंडिया इज सो लॉन्ग एज गंगा, पर अगर गंगा के बदले आप गोदावरी ले लेते हो तो गोदावरी लेते हो तो ये बुमरा जैसा आएगा, गोदावरी इज वन ऑफ द लॉन्गेस्ट रिवर इन इंडिया, मतलब कि गोदावरी इज लॉन्गर देन मोस्ट अदर रिवर इन इंडिया, और यहां पे क्या लिखेंगे, वेरी फ्यू रिवर्स इन इंडिया आर एज लॉन्ग एज गोदावरी, मतलब आपको समझ में आ रहा है, अगर हम लोग कोई ऐसा एग्जाम्पल लेते से फॉर एग्जाम्पल स्टूडेंट्स पॉइंट ऑफ व्यू कि भाई कोई स्टैंडर्ड फर्स्ट आया है, तीन चार आपके वहां पे है, मान लो 3 to 4 रैंकर्स है स्कूल में, बट एक हमेशा स्टैंडर्ड फर्स्ट हरेक क्लास में फर्स्ट आता है, हरेक क्लास में फर्स्ट आता है, मैं आपको बताऊं कि हरेक क्लास में फर्स्ट आता है, इसका मतलब कि मान लो रमेश, रमेश इज द मोस्ट इंटेलिजेंट बॉय इन द क्लास, तब हम लोग क्या रहेंगे, रमेश इज मोर इंटेलिजेंट देन एनी अदर बॉय इन द क्लास, एनी अदर, उसके जैसा कोई नहीं, और यहां पे आपने देखा मोर इंटेलिजेंट मैंने यूज किया, वो सिलेबल वाली बात, मेरा लेक्चर बराबर ध्यान से सुनना, इंटेलिजेंट वो ब्रेक होता है सिलेबल, बराबर, और अगर हम लोग पॉजिटिव लेंगे तो नो अदर स्टूडेंट्स इन द क्लास इज एज इंटेलिजेंट एज सो इंटेलिजेंट एज रमेश। अब अगर हम लोग दूसरा लेते हैं, छगन ले लेते हैं, किसी को बुरा नहीं लगे, छगन इज वन ऑफ द मोस्ट इंटेलिजेंट स्टूडेंट राइट ऑफ द क्लास, वन ऑफ द मतलब उसके जैसे तीन चार गिने चुने हैं, वो फर्स्ट तो नहीं आता, कभी कभार आ जाता है, बट थर्ड सेकंड थर्ड पे होता है तो भी इंटेलिजेंट तो कहलाता है, तो छगन राइट इज वन ऑफ द मोस्ट इंटेलिजेंट स्टूडेंट इन द क्लास, तो इसका अगर कंपेरेटिव बनाएंगे तो छगन इज मोर इंटेलिजेंट देन, अब एनी अदर नहीं लेंगे, क्या लेंगे, मोस्ट अदर स्टूडेंट्स ऑफ द क्लास, और जब उसका पॉजिटिव लेंगे तो वेरी फ्यू स्टूडेंट्स ऑफ द क्लास आर एज इंटेलिजेंट, यहां पे सो नहीं आएगा, एज इंटेलिजेंट एज छगन, इज दैट क्लियर, ये सब मैंने आपको प्रॉपर एग्जाम्पल दिए है। Now look at these sentences. When you are comparing two things, two object, two personality, two commodities, at that time you cannot change it into superlative. I repeat,
when you are comparing two objects, two things, two commodities, two personality, at that time you cannot change them into superlative. Jaise ki Rani is as beautiful as Priti. Priti ka spelling proper noun hai, koi bhi le sakte hai. तो अगर ये एज एज है मतलब कि कौन सा सेंटेंस है, ये आपका हो गया पॉजिटिव. अब इसको हम लोग सुपरलेटिव में तो एज आई सेड के वो कम यू कैन नॉट कन्वर्ट इट, तो हम लोग अभी किस में कन्वर्ट करेंगे, तो कि वहां से सब्जेक्ट को उठाओ. ये रूल बराबर देखना, प्रीति इज नॉट मोर ब्यूटीफुल. ब्यूटीफुल नहीं आएगा, ये मैंने आपको सिलेबल वाली बात समझाई, टूटता है यहां से. मोर नॉट मोर ब्यूटीफुल, और यहां पे मोर आया, यहां पे देन आया, मोर ब्यूटीफुल देन रानी. और ये आपका हो गया कंपैरेटिव, नॉट सुपरलेटिव. सुपरलेटिव में आप कम दो जन की बात हो रही है तो सुपरलेटिव में आप कन्वर्ट कर ही नहीं सकते. अफजल इज नॉट सो स्ट्रॉन्ग एज अहमद, तो उसका अगर हम लोग, ये भी कौन सा डिग्री हुआ, पॉजिटिव. बी केयरफुल, पॉजिटिव. तो हम लोग कहां से लेंगे, यहां से उसको उठाएंगे, जैसे यहां प्रीति को उठाया, राइट. तो अहमद इज नॉट स्ट्रो स्ट्रॉन्ग एज अहमद है ना, तो यहां पे नॉट निकाल देने का, यहां नॉट था तो नॉट लगा दिया, नॉट है तो निकाल दो. अहमद इज स्ट्रॉन्गर देन अफजल. आपको समझ में आया. और अगर आपको इसको वापिस पॉजिटिव बनाना है तो कैसे बनाते हैं, वो भी रूल सेम ही है. यहाँ पे आप लोग देखो, अफजल पीछे से ले लो, राइट. ये कौन सा है, ई आर देन है, तो अफजल इज नॉट सो स्ट्रॉन्ग एज अहमद, ऐसा हो गया आपका. सिमिलरली ये कौन सी डिग्री है, सोहन इज मोर इंटेलिजेंट, राइट, देन मोहन. तो ये वापिस आपका आया कंपैरेटिव. अब कंपैरेटिव है, दो जनों के बीच में कंपैरिजन है, सोहन और मोहन, राइट. तो वी कैन नॉट टेक एज अ सुपरलेटिव, तो हम लोग यहां पे भी क्या करेंगे, पीछे से मोहन को लेंगे सब्जेक्ट को. मोहन इज नॉट सो इंटेलिजेंट एज कौन है, सोहन. वेरी इंपॉर्टेंट थिंग, यहां से सब ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट बना दो, सेंटेंस नेगेटिव है तो ये रूल है, दो जनों के बीच में कंपैरिजन हो तब. नॉट नहीं है तो नॉट लगा दो, है तो निकाल दो, है तो निकाल दो, नहीं है तो लगा दो, राइट. वेरी सिंपल, ऑब्जेक्ट बिकम सब्जेक्ट एंड सब्जेक्ट बिकम ऑब्जेक्ट. छगन इज मोर पावरफुल देन मगन, सेम एज, ये भी कौन सा है, ये आपका पॉजिटिव हो गया. एंड अल्टीमेटली लास्ट में ये आपका कौन सा है, कंपैरेटिव ही है. इसको हम लोग किसमें कन्वर्ट कर सकते हैं, तो के पॉजिटिव में, यहां से लेंगे पीछे से, मगन इज नॉट सो पावरफुल एज, लेना पड़ेगा देन, कभी भी अप्लाई मत करना. सो एज हो तो ये पॉजिटिव का साइन है, मोर देन हो, राइट, तो आपका कौन सा है, कंपैरेटिव. एंड मोस्ट या तो ईएसटी लगे वो सुपरलेटिव की साइन है. तो मगन इज नॉट सो पावरफुल एज छगन. दसाओ अपने जो रूल्स है वो अकॉर्डिंगली वर्क आउट करना. टेक्स्ट बुक के भी सभी सेंटेंसेस आप लोग वन बाय वन देखोगे तो यू कैन कंपेयर एंड यू कैन एबल टू डू इट. बेसिक रूल याद रखो, देर आर थ्री पार्ट ऑफ डिग्री, वन इज पॉजिटिव, वन इज कंपेरेटिव, वन इज सुपरलेटिव. What is the form of positive? As is or so is. So is usually negation में आता है, as is usually positive या तो affirmative में आता है. Comparative में usually इसका format er then होता है. But कभी कभार जब syllable जैसे word हो, beautiful, attractive, right, intelligent, ऐसा हो तो उसको आप तोड़ नहीं सकते. आप इसको powerfuler नहीं बोल सकते, intelligenter नहीं बोल सकते, beautifuler नहीं बोल सकते. तो वहां पे हम लोग आगे क्या लगा देंगे, more. बराबर. और देन ये उसकी साइन है कंपैरेटिव. और सुपरलेटिव में सिंपली द बेस्ट हो तो द आर्टिकल और पीछे ईएसटी आता है. पर कुछ कुछ ऑकवर्ड भी होते हैं, जैसे गुड बेटर बेस्ट, राइट, बैड वर्स वर्स्ट, ऐसे आपको याद रखना पड़ेगा. ये कुछ नॉमिनल नहीं है, दैट इज एब्सर्ड काइंड के वर्ब फॉर्म है, तो आपको उसको एडजेक्टिव को ऐसे याद रखना पड़ेगा.
तो दीज आर द रूल. जब दो जनों के बीच में कंपैरिजन हो वो खास याद रखो, एट दैट टाइम यू कैनॉट कन्वर्ट इन टू सुपरलेटिव. रादर देन दैट आप पीछे से ऑब्जेक्ट को लेके आगे सब्जेक्ट बनाओ. नेगेशन नहीं है तो नेगेशन यूज करो, नेगेशन है तो नेगेशन हटा दो. एंड दैट्स हाउ यू कैन कन्वर्ट दिस सेंटेंसेस. दैट इज ऑल. आई चेंज द डिग्री.